I am Neha. Today I will explain you about the vernier caliper. Today my topic is vernier caliper. What is vernier caliper? Before starting the topic of vernier caliper, I will explain you about what is physics. You know very well what is physics. Physics is a study of measurement. Physics is the study of measurement. All our measurement around us, जितनी भी हमारे पास पास जितनी भी measurement होती हैं, वो सारी measurement किसके अंदर include होती हैं? Physics के अंदर. Physics lab में हम different apparatus, different devices use करते हैं measurement के लिए. हर measurement करने के लिए एक अलग अलग device use होती है. For example, in daily life, clock is used. What clock? For what is used clock? Clock का use हम किसके लिए करते हैं? For time measurement. Clock का use किसके लिए होता है? Time measurement के लिए. Scale, metric scale. Scale हर बच्चे के पास होता है. हर किसी की ज्योमेट्री में scale होता है. Scale किसके लिए use होता है? Length measurement के लिए. स्केल किसके लिए यूज होता है? लेंथ मेजरमेंट के लिए. वेट के लिए हम क्या यूज करते हैं? बैलेंस. किसी चीज का वेट करना है उसके लिए हम क्या यूज करते हैं? बैलेंस. क्लॉक, स्केल, बैलेंस, ऑल दीज आर डिवाइसेस यूज फॉर मेजरमेंट लाइक टाइम, लेंथ, वेट, मास. दीज आर क्वांटिटीज आर measurement quantity and these are measurement devices. So today I will teach you about the vernier caliper. What is vernier caliper? आप normal scale use करते हैं. Normal scale किसके लिए use होता है? किसी भी चीज की length वगैरह measure करने के. तो फिर अगर normal scale use होता है तो फिर हमें vernier caliper की क्या जरूरत है? अगर हम length measure करने के लिए normal scale use कर सकते हैं, then what is the need of vernier caliper? I will explain it. Why we use a vernier caliper? Normal scale पे क्या होता है? जैसे 1, 2, 3 लिखा हुआ है, इसके बीच में 10 डिवीजन होती है. इसके बीच में भी अगर किसी एक पर्सन ने इसकी वैल्यू 2.2 नोट की है और दूसरे पर्सन ने इसकी 2.3 नोट की है और कोई थर्ड पर्सन आके बोले कि ना ही इसकी वैल्यू 2.2 है ना ही 2.3 है, इसकी वैल्यू 2.12 है, देन हाउ यू कैन मेजर 2.12? इन नॉर्मल स्केल यू कैन मेजर आइदर 2.2 और 2.3 बट नेवर बी कैलकुलेटेड 2.12, बट एक्यूरेट वैल्यू इज 2.12. सो फॉर एक्यूरेट मेजरमेंट वी कांट यूज नॉर्मल स्केल. For accuracy, we use a vernier caliper. So student, what is the use of vernier caliper? Vernier caliper is a device used for accurate measurement. If we want to measure up to 2 decimal. Normal scale is used for only 1 decimal. Up to 1 decimal. But if we want the accuracy, for accurate measurement, we have to calculate up to 2 decimal. For these measurements, we use a vernier caliper. So, vernier caliper की definition क्या होगी? Vernier caliper is a device used for the accurate measurement up to 2 decimal. Okay student, got it? Now, in laboratory, in physics lab, we use a different apparatus, different devices like screw gauge, spirometer, sextant and a vernier caliper. Vernier caliper is one of that device which is used in lab for the measurement diameter may be external or internal.
Vernier Calliper is used for measuring diameter. It may be external, internal, thickness of wire or many things. For this, we use a Vernier Calliper. Now let's see the diagram. In diagram, this is a picture of Vernier Calliper. It is a picture of Vernier Calliper. Watch it, students, see it. In this, what is the construction? Now I will explain you Vernier Calliper. Which part are you using Vernier Calliper? Vernier Calliper, there are two scale. One is main scale, second is vernier scale. One is main scale, second is vernier scale. There are two upper jars and two lower jars. One is thumb screw and one is lobe screw. So I will explain it by writing. You already see the diagram, see the picture of Vernier Calliper. Now let us see what are its parts. First part is main scale. It is also called fixed scale. Second part is vernier scale. It is movable scale. दो तरह के स्केल होते हैं इसमें वर्नियर क्लिपर में, मेन स्केल एंड वर्नियर स्केल. मेन स्केल हमेशा फिक्स रहता है जिसको आप मूव नहीं कर सकते. सेकंड स्केल वर्नियर स्केल होता है, उसको आप आगे पीछे मूव कर सकते हो, उसको क्या बोलेंगे, मूवेबल स्केल. एंड थर्ड इज थंब स्क्रू. थंब स्क्रू मीन्स उसकी थंब के साथ मूवमेंट करनी है आगे पीछे. कोई भी चीज जिसकी आप मेजरमेंट करोगे उसको जॉस के अंदर रख के थंब स्क्रू को आगे पीछे करके उसको फिक्स कर लोगे, देन उसको क्या कर दोगे, लोब कर दोगे. लोब किसके साथ करोगे, लोब स्क्रू के साथ. लोब किसके साथ करोगे, लोब स्क्रू के साथ. और क्या होता है इसमें, दो एक्सटर्नल जॉ होते हैं. टू क्या होते हैं, एक्सटर्नल जॉस. टू एक्सटर्नल जॉ होते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, लोअर जॉस, जो नीचे की तरफ है. डायग्राम में देखो, जो नीचे की तरफ जॉ है वो कौन से, लोअर जॉ, उनको एक्सटर्नल जॉस बोलते हैं. जो ऊपर की तरफ है उनको क्या बोलते हैं, इंटरनल जॉस. उनको क्या बोलते हैं, इंटरनल जॉस, दैट इज अपर जॉस. सो दिस इज द ऑल पार्ट ऑफ द वर्नियर क्लिपर. फर्स्ट इज मेन स्केल, फिक्स स्केल हो गया वो. सेकेंड इज वर्नियर स्केल, वो क्या हो गया, मूवेबल स्केल. उसको फिर थंब के साथ स्केल की मूवमेंट करनी है, दैट इज विद थंब स्क्रू. देन उसको लोब कर देना है बाय यूजिंग द लोब स्क्रू. देयर आर टू टाइप्स ऑफ जॉस, टू आर अपर जॉस, टू आर बिलो जॉस. उनको क्या बोलते हैं, एक्सटर्नल जॉस एंड इंटरनल जॉस. ओके स्टूडेंट, दिस इज ऑल अबाउट द वर्नियर कैलिपर. Now how can you use it? This is all about the parts. Now we have to use it. How can we use it for measuring? अगर हमें लेबोरेटरी में अगर इसको यूज करना है, लेबोरेटरी में इसको यूज कैसे करेंगे और इसकी रीडिंग कैसे नोट करेंगे, तो कैसे करना है इसको यूज. सबसे पहले हमने क्या करना है, कोई भी चीज जिसकी मेजरमेंट करनी है उसको लोअर जॉस के अंदर क्या करना है, प्रेस करना है. प्रेस द वायर और एनी सर्कुलर शेप थिंग या स्फीयर बिटवीन द लोअर जॉस. प्रेस द वायर एंड स्फीयर बिटवीन द लोअर जॉस वेरी जेंटली. ज्यादा जोर से प्रेस नहीं करना उसको, बिल्कुल जेंटली सॉफ्टली प्रेस करना उसको. ओके, देन विद द यूज ऑफ थंब स्क्रू. अब मैं यहाँ पे पार्ट्स का यूज बता रही हूँ. पहले मैंने आपको सिर्फ पार्ट्स बताए कि वर्नियर क्लिपर के कौन कौन से पार्ट्स होते हैं. अब उन पार्ट्स को और वर्नियर क्लिपर को यूज कैसे करना है वो बता रही हूँ. विद द यूज
with the use of thumb screw, move the vernier scale. Because vernier scale movable scale है, तो क्या किसको move करेंगे? Vernier scale को. Vernier scale को move कर दो. Third one, उसको end पे क्या कहते हैं? जब आपकी चीज fix होगी, जिसको आपने press किया था उसके बीच में, जब वो fix जगह पे पहुंच गई, उससे ज्यादा press नहीं हो सकती, then उसको क्या कहते हैं? Lock. Lock it using lock screw. क्या करना है इसको? Lock screw के साथ क्या करना है? लोग कर देते हैं. ओके स्टूडेंट, ठीक है. दिस इज ऑल अबाउट द हाउ टू यूज अ, ठीक है, पार्ट्स ऑफ द वर्नियर क्लिपर एंड वेरी एंड एंड वाले पार्ट में हम क्या करेंगे. अब ये सारा काम तो हो गया, आपको पार्ट्स भी पता लग गए, वर्नियर क्लिपर भी पता लग गया. ओके स्टूडेंट, यू हैव लर्नड अबाउट द व्हाट इज वर्नियर क्लिपर एंड व्हाट आर इट्स पार्ट्स, हाउ कैन वी यूज इट. नाउ हाउ कैन यू measure the reading, how can you note the reading, it is about the how can we note the reading. Reading note karne ke liye hame sabse pehle iska ek kya nikalna padega, vernier constant, it is the main part of vernier caliper study. What is vernier constant and iska second name kya hai? Least count. आप इसको वर्नियर कॉन्स्टेंट भी बोल सकते हो या लीस्ट कॉन्स्टेंट. वर्नियर कॉन्स्टेंट लीस्ट कॉन्स्टेंट का मतलब क्या है? पहले सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए वर्नियर कॉन्स्टेंट होता क्या है. इट इज द एक्यूरेट मेजरमेंट, एक्यूरेट वैल्यू, ठीक है. जब भी हमें किसी चीज की एक्यूरेट वैल्यू चाहिए या विद एक्यूरेसी चाहिए, ठीक है, एक्यूरेसी के लिए हमें सबसे पहले उस डिवाइस का क्या निकालना पड़ता है? वर्नियर कॉन्स्टेंट. तो हम कौन सी डिवाइस यूज कर रहे हैं? वर्नियर क्लिपर. तो वर्नियर क्लिपर के लिए हमें सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा? वर्नियर कॉन्स्टेंट. वर्नियर कॉन्स्टेंट, वर्नियर कॉन्स्टेंट का मैं सिंबल यूज कर रही हूँ वीसी. वर्नियर कॉन्स्टेंट मीन वीसी और आइदर लीस्ट काउंट. लीस्ट काउंट मीन्स एलसी. वर्नियर कॉन्स्टेंट इज वीसी एंड लीस्ट काउंट इज एलसी. इसका फॉर्मूला क्या है? इसका फॉर्मूला क्या है? वन मेन स्केल डिवीजन माइनस वन वर्नियर स्केल डिवीजन. एम एस जी मीन्स, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एम एस जी? एम एस जी इज मेन स्केल डिवीजन. एंड वी एस जी मीन्स, व्हाट इज वी एस जी? वी एस जी इज वर्नियर स्केल डिवीजन. सबसे मेन पार्ट जो है वो है कैलकुलेट द वर्नियर कॉन्स्टेंट. वर्नियर कॉन्स्टेंट और आप उसको लीस्ट कॉन्स्टेंट भी बोल सकते हो. वर्नियर कॉन्स्टेंट को मैं बीसी के साथ लिख रही हूं. होल्ड करी. स्टूडेंट, वी विल कैलकुलेट द वर्नियर कॉन्स्टेंट और लीस्ट काउंट. वर्नियर कॉन्स्टेंट और आइदर यू कैन से लीस्ट काउंट. वर्नियर कॉन्स्टेंट का फॉर्मूला क्या है? वन मेन स्केल डिवीजन. एम एस जी मीन्स मेन स्केल डिवीजन. VC means vernier constant, LC means least count minus one vernier scale division, MSG main scale division है, VSG vernier scale division है. मान vernier constant, one main scale division की वैल्यू आपको पता है हमेशा इसकी vernier scale की और measurement की इसकी यूनिट क्या होती है? मिलीमीटर. किस में मेजर करते हैं इसको? वन मिलीमीटर. मेन स्केल डिवीजन की वैल्यू तो आपको पता है 1 मिलीमीटर, बट वर्नियर स्केल डिवीजन की वैल्यू क्या है? हमें पता है कि 10 वर्नियर स्केल डिवीजन, जो 10 वर्नियर स्केल डिवीजन है वो किसके साथ कोइंसाइड कर रही है? 9 मेन स्केल डिवीजन के साथ. किसके साथ कोइंसाइड कर रही है? 9 मेन स्केल डिवीजन के साथ. तो इससे अगर 1 की वैल्यू निकाल ली हो तो 1 की वैल्यू कितनी आएगी? 9/10. 9/10 मीन 0.9 मिलीमीटर. 0.9 मिलीमीटर. अब वर्नियर कॉन्स्टेंट की वैल्यू क्यों आएगी? वन मेन स्केल डिवीजन की आपको पता लगेगी कितनी है? 1 मिलीमीटर की. 1 मिलीमीटर है और 1 वर्नियर स्केल डिवीजन की आपने निकाल ली. अभी मैंने कितनी निकाल के दिखाई आपको? 0.9 मिलीमीटर. तो इसका आंसर कितना आ गया? 1 में से 0.9 गए, 0.1 मिलीमीटर.
वर्नियर कॉन्स्टेंट आपका किसके इक्वल आ गया, वर्नियर कॉन्स्टेंट और लीस्ट काउंट, इट इज 0.1 मिलीमीटर। तो वर्नियर कैलिपर का वर्नियर कॉन्स्टेंट कितना आ गया, नोट करो वैल्यू इसको, इट इज अ मेन वैल्यू व्हिच इज यूज्ड इन न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल में सबसे ज्यादा यूज होने वाली वैल्यू आपकी वर्नियर कॉन्स्टेंट, वर्नियर कॉन्स्टेंट की वैल्यू क्या होगी 0.1 मिलीमीटर। और अगर इसको सेंटीमीटर में निकाल लें, सेंटीमीटर में कितनी आएगी 0.1 divided by 10 = 0.01 सेंटीमीटर। ओके स्टूडेंट, गॉट इट। अगर आपसे कोई पूछे वर्नियर कैलिपर का वर्नियर कॉन्स्टेंट या लीस्ट काउंट कितना है, तो आपने इसका आंसर देना है 0.1 मिलीमीटर। अगर अगर सेंटीमीटर में पूछे तो इसका आंसर क्या है 0.01 सेंटीमीटर। ओके स्टूडेंट, दिस इज ऑल अबाउट द वर्नियर कॉन्स्टेंट। नाउ लेट्स स्टार्ट, हाउ कैन यू कैलकुलेट द ओवरऑल रीडिंग। अगर आपको एग्जैक्ट रीडिंग चाहिए, टोटल रीडिंग चाहिए, ये तो सिर्फ वर्नियर कॉन्स्टेंट की रीडिंग थी, अभी हमने एग्जैक्ट रीडिंग निकालनी है। टोटल रीडिंग वो किसके इक्वल आएगी, लेट्स सी द डायग्राम। सबसे पहले डायग्राम को देखो, ये जो अभी वर्नियर कैलिपर का डायग्राम दिखाया था ना, इसके नीचे एक और पिक्चर है, उसको ध्यान से देखो, लेट्स सी इट। इसी को मैंने थोड़ा सा जूम करके दिखाया है आपको कि हम नोट कैसे कर सकते हैं रीडिंग। अगर हमें नोट करने है रीडिंग, तो पहले थ्योरेटिकल स्टेप पता होने चाहिए। थ्योरेटिकल स्टेप क्या है, अभी मैं सिर्फ प्रैक्टिकली नहीं बता रही, ओनली थ्योरेटिकली बता रही हूँ। थ्योरेटिकली क्या करना है, आपने होल्ड द ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को लो जिसकी आपने रीडिंग निकालनी है, जिसकी भी आपने रीडिंग निकालनी है उसको ऑब्जेक्ट को लो, होल्ड द ऑब्जेक्ट बिटवीन द जॉस, उसको जॉस के बीच में रखो। थ्रेटिकली बता रही हूँ, थ्रेटिकली रीडिंग को कैसे लिखते हैं। सेकेंड, नोट द मेन स्केल रीडिंग। मेन स्केल रीडिंग, मेन स्केल पता है ना जो फिक्स है, जो उनसे आपका स्केल फिक्स है उसकी मेन स्केल रीडिंग नोट करनी है। कौन सी नोटिंग करनी है, बिफोर द 0 ऑफ वर्नियर स्केल, बिफोर द 0 ऑफ वर्नियर स्केल, जो आपका वर्नियर स्केल की 0 है ना, उससे पहले जो रीडिंग है मेन स्केल की, वो रीडिंग नोट करनी है। थर्ड स्टेप इसका क्या है, थर्ड स्टेप क्या है, नोट द कोइंसाइडिंग डिवीजन ऑफ वर्नियर स्केल विच स्टूडेंट, इसको नोट कर लो, ये न्यूमेरिकल में यूज होने वाले पार्ट्स है आपके, ये सारे पॉइंट थ्रेटिकली पार्ट्स हैं। थ्रेटिकली पॉइंट्स को अगर आपको पता है तो आप इजिली वे से इसकी रीडिंग कैलकुलेट कर सकते हो। नोट द कोइंसाइडिंग डिवीजन ऑफ वर्नियर स्केल विच इज एग्जैक्टली कोइंसाइड विद मेन स्केल रीडिंग। आपने नोट करनी है वर्नियर स्केल की, बट वो वाली जोन सी मेन स्केल के साथ क्या कर रही है, कोइंसाइड कर रही है। देन आपने निकालनी है मल्टीप्लाई वर्नियर स्केल डिवीजन विद लीस्ट काउंट। लीस्ट काउंट मैंने आपको बताया, ऊपर लीस्ट काउंट में पहले बता चुके हैं आपको, लीस्ट काउंट क्या होता है, जो एक्यूरेट वैल्यू है, एक्यूरेट मेजरमेंट है, वो कितना बताया था हमने, लीस्ट काउंट कितना बताया था मैंने, 0.1 मिलीमीटर। और अगर सेंटीमीटर निकाल लें 0.01 सेंटीमीटर। ओके स्टूडेंट, नाउ एंड पे आप क्या करना है, एट द एंड मेन स्केल रीडिंग प्लस वर्नियर स्केल रीडिंग मल्टीप्लाई बाय लीस्ट काउंट। ओके स्टूडेंट, दिस इज द एग्जैक्ट रीडिंग ऑफ द थिंग विच वी हैव टू मेजर। ओके स्टूडेंट, दिस इज ऑल अबाउट द थ्रेटिकल पार्ट, इट इज द थ्रेटिकल पार्ट टू मेजर द लेंथ और डायामीटर ऑफ द ऑब्जेक्ट
अब नोट करो वर्नियर स्केल रीडिंग, वर्नियर स्केल रीडिंग को मैं एन के साथ लिख रही हूँ, स्मॉल एन के साथ। वर्नियर स्केल रीडिंग कौन सी नोट करनी थी, जो एग्जैक्टली मेल स्केल के साथ मैच कर रही है। कौन सी डिवीजन मैच कर रही है, वो सेकंड डिवीजन। मेल स्केल की कौन सी डिवीजन काउंट कर रही है, कौन सा आइट कर रही है, सेकंड डिवीजन। देन मैंने क्या बोला था, इसमें क्या लिख रहे हैं, लीस्ट फॉर्म। ये सारी हमें शॉर्ट फॉर्म यूज कर रही हूँ स्टूडेंट, शॉर्ट फॉर्म मैं आपको बता चुकी हूँ। मेल स्केल रीडिंग, वर्नियर स्केल रीडिंग, लीस्ट काउंट 0.1 मिलीमीटर इज इक्वल टू 0.1 बाय 10 0.01 सेंटीमीटर। अब ये दोनों रीडिंग सेंटीमीटर में होगी, मेल स्केल रीडिंग भी सेंटीमीटर में है और वर्नियर स्केल रीडिंग भी। टोटल वर्नियर स्केल रीडिंग मैंने क्या बताई थी, क्या होती है, वर्नियर स्केल रीडिंग एन है इंटू लीस्ट काउंट। तो कितनी होगी ये, एन कितनी आपकी 2 और लीस्ट काउंट कितना है 0.01। तो ये कितना बन गया मल्टीप्लाई करके, इट्स वेरी इजी 0.02 सेंटीमीटर। ये अब आपके वर्नियर स्केल रीडिंग आ गई, ये मेल स्केल रीडिंग आ गई। तो एग्जैक्ट रीडिंग, अगर एग्जैक्ट मेजरमेंट करनी हो, एग्जैक्ट मेजरमेंट क्या आएगी इसकी, व्हाट इज एग्जैक्ट मेजरमेंट, एग्जैक्ट मेजरमेंट इसकी क्या होती है, मेल स्केल रीडिंग प्लस वर्नियर स्केल रीडिंग। एग्जैक्ट रीडिंग अगर आपने किसी चीज नोट करनी है, इट इज इक्वल टू मेल स्केल रीडिंग प्लस वर्नियर स्केल रीडिंग। मेल स्केल रीडिंग कितनी है 3.9 सेंटीमीटर प्लस वर्नियर स्केल रीडिंग कितनी है 0.02 सेंटीमीटर। तो टोटल कितना आ गया 3.92 सेंटीमीटर। ओके स्टूडेंट, इट इज एग्जैक्ट रीडिंग। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि वर्नियर क्लिपर है क्या, वर्नियर क्लिपर एक्यूरेट मेजरमेंट करने के लिए होता है आपके टू डेसिमल। अब इसका आंसर देखो आपने, अगर सिंपल आपने नॉर्मल स्कूल स्केल यूज किया होता तो उसका आंसर कितना आता, 3.9 आता, 3.8 आता या 4 आता। इसमें अगर आगे तो नहीं आता 1, 2, 3 कुछ नहीं आता, तो दिस इज रॉन्ग मेथड। अगर हमें एक्यूरेट मेजरमेंट करनी है किसी चीज की, तो उसके लिए हमें क्या यूज करना पड़ेगा, वर्नियर कैलिपर। वर्नियर कैलिपर आप टू कितने डेसिमल तक पॉइंट किया हमने, 2 डेसिमल बाय यूजिंग द लीस्ट काउंट। सो एग्जैक्ट रीडिंग इज इक्वल टू 3.92 सेंटीमीटर। ओके स्टूडेंट, दिस इज ऑल अबाउट द वर्नियर कैलिपर, हाउ कैन वी यूज इट, फॉर व्हाट इट इज यूज, हाउ कैन वी कैलकुलेट द एग्जैक्ट रीडिंग, हाउ वी कैलकुलेट द एक्यूरेट रीडिंग, एक्यूरेट मेजरमेंट, हाउ कैन वी यूज इट इन द लैब, दिस इज ऑल अबाउट द वर्नियर कैलिपर। नाउ नोट इट्स यूजेस। अब आपको सारा कुछ पता लग गया कि वर्नियर कैलिपर है क्या, यूज कैसे करते हैं इसको, रीडिंग कैसे नोट करते हैं, लैब में परफॉर्म कैसे करने हैं। अब मैं आपको इसके बताऊंगी यूजेस, इसके यूजेस क्या है, यूजेस क्या है। इट इज यूज फॉर, इट इज यूज फॉर मेजरिंग, मेजरिंग एक्सटर्नल डायमीटर, एक्सटर्नल डायमीटर। इट इज आल्सो यूज फॉर, इट इज आल्सो यूज फॉर इंटरनल डायमीटर, इंटरनल डायमीटर। और एक चीज ध्यान रखिए, जब आपने एक्सटर्नल डायमीटर निकाला है तो आपने आउटर साइड जो लोअर जोस है वो यूज करने हैं। अगर आपने किसी चीज का इंटरनल डायमीटर निकाला है तो उसके लिए कौन सी जो यूज करनी है, अपर जोस। मैंने आपको बताया था दो तरह के जोस होते हैं, लोअर जोस एंड अपर जोस। लोअर जोस किसके लिए यूज होंगे, एक्सटर्नल डायमीटर के लिए, एक्सटर्नल डायमीटर के लिए कौन से, लोअर जॉस, और इंटरनल डायमीटर के लिए अपर जॉस। ठीक है, ये दो यूजेस हो गए इसके। थर्ड यूज क्या है इसका, थर्ड यूज क्या है इसका, इट इज यूज फॉर थिकनेस ऑफ वायर, थिकनेस ऑफ वायर और डेप्थ ऑफ होलो सिलेंडर, डेप्थ ऑफ
होलो सिलेंडर। ओके स्टूडेंट, दिस इज ऑल द यूज ऑफ वर्नियर कैलिपर। पता लग गया आपको वर्नियर कैलिपर कहां कहां पे यूज होते हैं? अगर कोई आपको पूछे एक्सटर्नल और इंटरनल डायमीटर निकालने के लिए कौन सी चीज यूज होती है, तो उसके लिए क्या यूज करेंगे हम? वर्नियर कैलिपर। नाउ इट इज द लास्ट पार्ट ऑफ योर टॉपिक, लास्ट पार्ट। अभी हमने सारा कर लिया, बट इसका एक सब पार्ट रह गया हमारा। सब पार्ट क्या हमारा इसका? इट्स एरर। कोई भी चीज हम देखते हैं, कोई भी हम डिवाइस यूज कर ले या कोई भी और चीज यूज कर ले, हर चीज में कोई ना कोई एरर होता है। चाहे हम भी है, हम पर्सन में, चाहे लिविंग थिंग है, चाहे नॉन लिविंग है, चाहे डिवाइस है, कोई भी चीज परफेक्ट तो होती है। मैं ही ज्यादा नॉट परफेक्ट है, हर चीज में कुछ ना कुछ क्या होता है, एरर होता है। तो वर्नियर क्लिपर है, वर्नियर क्लिपर भी परफेक्ट कैसे हो सकते हैं? इसमें भी कुछ ना कुछ क्या होगा, एरर होगा। तो वो एरर दो तरह के होते हैं, कौन कौन से? पॉजिटिव एरर, पॉजिटिव एरर। सेकेंड इज नेगेटिव एरर, सेकेंड इज नेगेटिव एरर। पॉजिटिव एरर एंड नेगेटिव एरर। पॉजिटिव एरर में क्या होता है? पॉजिटिव एरर में क्या होगा, अगर तो आपकी पहले तो ये पता होना चाहिए एरर है क्या। अगर आपकी मेन स्केल की जीरो, मेन स्केल की जीरो, कोई गल नहीं, और वर्नियर स्केल की जीरो, अगर आपकी मेन स्केल और वर्नियर स्केल की जीरो दोनों आपस में क्या करिए, कोइंसाइड। क्या करिए? कोइंसाइड। मतलब यदि आप दोनों स्कोर को मिला दो, मैंने दोनों जॉब्स को बिल्कुल बंद कर दिया। डायग्राम में देखो, अगर मैं वर्नियर क्लिपर के जॉब्स को बंद कर दूं और मेन स्केल और वर्नियर स्केल की जीरो देखूं, अगर वो आपस में मैच कर जाए कि जीरो के ऊपर बिल्कुल जीरो वाली रीडिंग आ जाए, दोनों एक दूसरे के साथ जुड़ जाए, तो उसमें कोई एरर नहीं है, तो उसमें कोई एरर नहीं है। पर ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि एरर ना हो किसी चीज में, चाहे थोड़ा एरर हो चाहे ज्यादा एरर हो, हर चीज में कुछ ना कुछ एरर होएगा ही होएगा। ठीक है जी, तो वो एरर कम भी हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है, कुछ हमारी गलती हो सकती है यूज करने में, कुछ डिवाइस में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसकी वजह से दो तरह के एरर आते हैं, एक आता है पॉजिटिव एरर, एक आता है नेगेटिव एरर। नेगेटिव एरर, पॉजिटिव एरर का मीनिंग क्या है? अगर आपकी वर्नियर स्केल की जीरो, वर्नियर स्केल की जीरो क्या है, राइट पे आए, सिर्फ वर्नियर स्केल को देखना है, मेन स्केल को भी कुछ नहीं देखना। अगर वर्नियर स्केल की जीरो मेन स्केल की जीरो से राइट में आ रही है, मतलब कि वर्नियर स्केल की जीरो पीछे है और मेन स्केल की जीरो आगे है, ये मेन स्केल की जीरो होगी, ये वर्नियर स्केल की जीरो होगी। अगर वर्नियर स्केल की जीरो राइट पे है तो वो कौन सा एरर होएगा? पॉजिटिव एरर। अगर वर्नियर स्केल की जीरो मेन स्केल के लेफ्ट पे है, बस आपने दो वर्ड याद रखने हैं, अगर तो जीरो के साथ जीरो कौन सा आइट करेगी, देयर इज नो एरर। बट अगर आपकी जीरो वर्नियर स्केल की राइट पे आ रही है तो वो पॉजिटिव एरर बन जाएगा, अगर आपकी लेफ्ट साइड पे आ रही जीरो तो वो आपका क्या बन जाएगा, नेगेटिव एरर। और फाइनल रीडिंग क्या बनेगी, फाइनल रीडिंग क्या बनेगी, जितनी भी आपकी रीडिंग आ रही है अगर थ्री कोइंसाइड आ रही है, थ्री डिवीजन आ रही है, तो वो उसमें क्या कर देनी है, प्लस कर देनी है, उतनी डिवीजन उसमें क्या कर देनी है, रीडिंग में प्लस कर देनी है। अगर वो लेफ्ट पे आ रही है तो वो आपका नेगेटिव एरर हो गया। नेगेटिव मींस एरर को क्या करना पड़ेगा, सबट्रैक्ट करना पड़ेगा। ओके स्टूडेंट, अब मैंने आपको एरर के बारे में बता दिया, वर्नियर क्लिपर के बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं, वर्नियर क्लिपर की डेफिनेशन कर ली हमने, उसके हमने पार्ट कर लिए, उसके थ्योरेटिकल स्टेप किए हैं कि कैसे हमने उसको यूज करना है फॉर मेजरिंग, देन उसकी मैंने आपको रीडिंग निकालनी बताई, उस रीडिंग को नोट कैसे करना है, मेन स्केल रीडिंग, वर्नियर स्केल रीडिंग, लीस्ट काउंट, देन लीस्ट काउंट के साथ वर्नियर स्केल रीडिंग को मल्टीप्लाई, देन एड इन दी मेन स्केल रीडिंग। दिस इज ऑल अबाउट द वर्नियर क्लिपर। लास्ट थ्योरेटिकल टॉपिक था हमारा एरर का, एरर हमने मैंने बता दिए कि अगर जीरो के साथ जीरो कोइंसाइड कर दी तो दैट इज नो एरर, अगर राइट पे आ रही है जीरो तो आपका पॉजिटिव एरर बन जाएगा, अगर लेफ्ट पे आ रही है देन इट इज अ नेगेटिव एरर। पॉजिटिव एरर को हमेशा रीडिंग में प्लस करना है, नेगेटिव एरर को रीडिंग में हमेशा माइनस करना है। दिस इज ऑल अबाउट योर वर्नियर क्लिपर। ओके स्टूडेंट, नाउ थैंक यू प्लीज। ओके थैंक यू।